आज मैं जिंदा छोड़ूंगी नहीं इन लोग को। लगता है चंपा गई। बाबू भैया तुम बहुत भारी हो, जल्दी निकलो। यार मेरा वजन नहीं झेल पा रहे हो तुम, कुछ खाया पिया करो। जल्दी आओ तुम भी बाहर। अब जल्दी से दोनों मिलके मोटे को निकालते हैं, वो साला बहुत मोटा है। इस रोड में ट्रक कब से आ गए हैं? साले कुछ देर रोक नहीं सकता था। और वो देखो चंपा ने भी देख लिया। अब जल्दी भागो यार यहाँ से, रुक जाओ तुम सब। अब यार पतलू हमेशा मोटे के चक्कर में फंस जाते हैं। हम लोगों ने बोट यहीं तो छुपाई थी, उसको जल्दी से निकालो और फटाफट नीचे चलते हैं। हाँ चलो बाबू भैया, नदी के उस पार। नेक्स्ट पार्ट के लिए दोस्त का नाम कमेंट में लिख दो।